बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल आरवाई हर्बल वर्ल्ड। तो नाज़रीन, आज मैं आपके साथ गर्मियों के मौसम में एक ऐसा कहवा शेयर करने जा रही हूँ जो आपको नज़ले ज़ुकाम, खांसी और बुखार से बचाता है। क्योंकि हमने इस मौसम में खा ली हैं या खानी होती हैं बहुत सी ढेरों ढेर बर्फ़ की बनी हुई खोए वाली कुल्फ़ियाँ और स्लश पीने होते हैं। बहुत से ऐसे मशरूबात जो बाज़ार की बर्फ़ डलने से ठंडे होकर हमारे तक पहुँचते हैं, जिनको खाने पीने के बाद हमारे गले में गिल्टियाँ बन जाती हैं, टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं, पट्टों में अकड़न आ जाती है, बुखार हो जाता है और तबीयत ख़राब। अब इसका हल क्या करना है? इसके लिए आपको चाहिए गुलाब की पत्तियाँ, सौंफ, अजवाइन, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, ज़ीरा, काला ज़ीरा इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पे, और साथ पुदीना है और टुकड़ा एक अदरक का इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले हमें एक पैन में आधा किलो पानी डालना है और फिर उसमें हम ये तमाम इंग्रेडिएंट्स डालकर उबालेंगे। क्योंकि ये इंग्रेडिएंट्स जो हैं एंटी इन्फ्लेमेशन है। अदरक इसमें बहुत बड़ा किरदार है इसका कि वो हमारी सोजिश को ख़त्म करता है। अदरक के छोटे छोटे कट्स लगा के पीस छोटे कर लें, ठीक है। और अब बारी है कहवे को उबालने की। लो फ्लेम पे इसे ढक्कन देके बॉईल करना है। जब ये कहवा पकने के बाद तकरीबन आधा रह जाए तो फ्लेम ऑफ़ कर दें और एक कप में कहवे को छानते हुए निकाल लें। और मीठा करने के लिए सबसे पहले बात है आपको शहद का इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास छोटी मक्खी या बड़ी का शहद अवेलेबल नहीं है तो आपने शरबत दूध से आप मीठा करने के लिए इस्तेमाल करना है। इस कहवे का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि कभी भी मौसमी नज़ला ज़ुकाम बुखार होता है ना, उसमें इसका बहुत फ़ायदा होता है। इस वक्त भी गर्मी के मौसम में मुझे ख़ुद इन्फेक्शन हुआ है, ये मैंने अपने लिए बनाया है। मैं इसमें तुलसिया का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास अभी शहद अवेलेबल नहीं था, तो मैंने मीठा करने के लिए तुलसिया का इस्तेमाल किया है। क्योंकि ये भी बहुत अच्छा सिरप है खांसी के लिए। मेरा भी गला बैठ चुका है, मेरा भी आवाज़ के हवाले से बहुत काम रुका हुआ है जो मैं नहीं कर पा रही हूँ। वॉइस ओवर्स रुकी हुई हैं, मेरे सॉन्ग्स रुके हुए हैं, मेरी वीडियोज़ की वॉइस ओवर्स रुकी हुई हैं। तो मैंने अपनी आवाज़ को ठीक करने के लिए एक तो अपने गले का मसाज करना शुरू कर दिया है। मैं डेली तकरीबन अपने गले का अच्छा सा मसाज कर रही हूँ, बहुत फ़र्क पड़ा है। और साथ ही कहवा बनाया है, मेरा दिल किया कि मैं आपके साथ भी शेयर करूँ क्योंकि ये सदका जारिया है। अपना बहुत सा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखिएगा। आप भी इस्तेमाल करें, इसके बेनिफिट्स जो आपको हेल्थ के हवाले से हुए हमारे साथ शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू सो मच।